किसान वीरों सत श्री अकाल, मेरा नाम है दर्शन सिंह और आप सभी का वेलकम करता हूं फार्मिंग लीडर चैनल में। किसान वीरों, आज की वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें क्योंकि देसी गाय पालन का आज हम सबसे बड़ा फार्म विजिट कर रहे हैं जिसमें लगभग 200 गाय हैं और कटड़े बछड़े लगा लिए जाएं तो काफ़ी बड़ा फार्म हो जाता है जो कि करनाल के अंदर पड़ता है, करावड़ी में। इनकी गूगल मैप जो लोकेशन होगी वो आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। तो शुरू करते हैं। और जो किसान वीर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और पास वाली घंटी भी जरूर दबाएं। मैं आपको इसके जो ओनर हैं राम सिंह जी और नरेश जी, इसको दोनों भाई मिलके लाते हैं और मैं आपको काफ़ी दूर तक दिखाना चाहूँगा कि वो वहाँ तक आप देख सकते हैं, वहाँ तक डेयरी फार्म पड़ा है इनका। तो आइए इनसे आपकी मुलाकात कराते हैं और इनका जो इसके ओनर हैं हमारे साथ, नरेश जी हमारे साथ ही हैं। तो सर जी, पहले तो आपको नमस्कार जी। और आपको बहुत बहुत बधाइयाँ हों कि आप बहुत ही शानदार काम कर रहे हैं देसी गाय पालन में। तो सर, सबसे पहले तो आप अपने बारे में आप हमें बताएं। मेरा नाम नरेश कुमार है। मैं इलाहाबाद से मैंने इंजीनियरिंग के बाद डेयरी का व्यवसाय चुना क्योंकि मुझे गाय के साथ जुड़ने में और गाय पालने का बहुत शौक़ था और साथ साथ ये भी था कि हम इस काम को नए तरीके से अच्छे ढंग से करें। तो शुरू में तो हमने क्रॉस ब्रीड रखी थी, लेकिन उनकी बीमारियों के कारण हमने काफ़ी कुछ बदलाव किए। उनके साथ जुड़ने में काफ़ी दिक्कत रही। लंबे समय तक हमने उनको छोड़ने के बाद अब 10 साल से हम साहिवाल पे काम कर रहे हैं। ये गायें जो है, इसके कई गुण ऐसे हैं कि उसका दूध जो है 2 प्रोटीन अब काफ़ी लाभकारी सिद्ध हुआ है हमारे स्वास्थ्य में, बहुत ज़रूरी है। इसका घी भी हमें काफ़ी लाभकारी मिलता है। दूसरा, ये गायें जो है कम खाती है, इसके खर्चा प्रतिदिन का दाने का चारे का कुल मिलाकर बहुत कम है और ये सारा साल गर्मियों में अधिकतर दूध देती है और 2 महीने इसका ड्राई पीरियड है। जबकि दूसरी गायें हैं हर साल बच्चा नहीं दे पाती है, हर साल साहिवाल बच्चा भी देती है हमें और इसकी उम्र भी 20 से 22 वर्ष है। कम से कम अपनी एक गाय उम्र में 15 बार बच्चा दे सकती है, जो कि बहुत मायने रखती है। और ये गायें गलियों में या गौशाला में हमें छोड़ने की किसानों को भी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इस गाय के गुण इतने हैं कि इसको हम बूढ़ियों के भी अपने पास रखते हैं तो ये बूढ़ियों के भी बच्चे देती रहती है, अच्छी नस्ल के, और साथ में दूध भी देती रहती है। इसको किसान के ऊपर ये गाय बोझ नहीं बनती, बल्कि उसके लिए कामधेनु सिद्ध हुई है ये नस्ल। तो सर ने बहुत ही शानदार तरीके से हमें बताया कि ये किसानों के लिए एक अच्छी चीज़ है। तो सर आप बताएं कि आपको शाहीवाल रखते हुए कितना समय हो चुका है लगभग? हमें 15 से 20 साल हो चुके हैं। पहले हमारे पास 20-25 गायें थी, अब हाँ। तकरीबन 160 गायें हैं, जिसमें से 100 बड़ी गायें हैं और प्रतिदिन हमें 500 लीटर दूध इन गायों से मिल रहा है। और साथ के साथ इनसे हम अब बछड़े भी बहुत अच्छी नस्ल के तैयार कर रहे हैं। हमारे पास 22-23 लीटर दूध देने वाली गायें हैं। जो हरियाणा में अब जिस गाय ने प्रथम स्थान लिया है वो गायें 2.5 लाख रुपए हमें उसका इनाम भी मिला है। 2.5 लाख रुपए इस गाय का आपको इनाम भी मिला है जी? जी। सर जैसे आपने सर मिक्स ब्रीड भी रखी हुई है पहले, होस्टिन फ्रीजन वगैरह, तो सर आप बताएं भी उसमें और इसमें क्या क्या डिफरेंस है, इसके बारे में आप हमें उसके बताएं। साथ किसानों को काफी खर्चा तो शेडों पे करना पड़ता है। रख रखाव इतना कॉस्टली हो गया है, बिजली, पानी, साथ में लेबर और मशीनीकरण करने से किसान का बोझ बढ़ जाता है। बैंक कर्जे ले लेते हैं ज़्यादा, उन पर फिर ब्याज पड़ जाता है। इस गाय के रखने में ना तो कोई ज़्यादा शेड की ज़रूरत है, गर्मियों में भी हम इसको एक आराम से पेड़ों के नीचे भी बांध सकते हैं, खुली भी रख सकते हैं। और जैसे हमने किया हुआ है कि खुला रखने में, खुले रहने में ज़्यादा खुश रहती है। इसको हम ज़्यादा खुली रखेंगे तो ये साफ़ सुथरी गाय है, गोबर इसका उठाने में दिक्कत नहीं है क्योंकि ये सूखा गोबर थोड़ा करती है, गोबर में बैठती नहीं, इसको नहलाना नहीं पड़ता, टिक्स नहीं लगते। चिचड़ बुखार अमेरिकन गाय की प्रमुख समस्या है। और एक थनों का मस्टाइटस जो मशीनों से मिल्किंग करते थे हम, उनमें काफ़ी बढ़ गया था और उसको एक गाय से दूसरी गाय में ट्रांसफ़र हो जाता था। फिर उसको इतने एंटीबायोटिक लगाते थे कि गाय पे लीवर गाय का ख़त्म हो जाते थे। गाय थन खराब हो गया तो गाय हम कहाँ छोड़ें। गौशाला में भी गाय नहीं कोई लेता था, किसान मंडी में भी गाय को बेच नहीं पाता था जिन गाय की बीमारी के कारण। तो अब हमने सोचा भी ऐसी गायें हम पैदा करें, ऐसी गायें रखें जो कम बीमार हो, कम खर्चा हो और लंबे समय तक हमारे पास रहे। और जिस हिसाब से हम सोचते हैं कि यही गाय सबसे अच्छी है, इसी गाय को हमारा लोकल नस्ल है ये हरियाणा पंजाब की। अब इसको एनवायरमेंटल वातावरण कोई समस्या नहीं है, गर्मी सर्दी है 12 महीने हमारे यहाँ रह पाती है और कोई इसको खर्चा नहीं है। तो सर सबसे पहले तो मैं आपकी जिस गाय ने 2.5 लाख रुपए इनाम जीता है वो गाय देखना चाहूँगा जो 2018 में चैंपियन बनी है।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही शानदार शाहीवाल नस्ल की ये गाय है। इसने लगभग 2.5 लाख रुपए के लगभग इनाम जीता है। तो सर इस गाय के बारे में आप हमें बताएं। ये गाय अब की बार तीसरी बार बच्चा दिया है और ये पिछली बार 22 लीटर दूध था। अब की बार शायद ये 25-26 लीटर दूध भी दे सके हमें। कौन और से ब्यांत में है सर ये? ये तीसरी बार अब की बार घर की हमारी बछिया है, अपनी तैयार की हुई। आपने खुद तैयार की थी जी सर? हाँ, NDRI के सीमन 1681 की बछिया है ये। उसके इसका बाप का भी बहुत अच्छा रिकॉर्ड था। और इसकी और मदर का सर कितना रिकॉर्ड था आपके इसकी पास? माँ का भी 18 लीटर दूध था, हमारे घर की बछिया थी, इसकी माँ का भी अच्छा रिकॉर्ड है। और साथ में इसका जो अब की बार इसने बछिया दिया है ये भी बहुत प्योर दिया है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही शानदार शाहीवाल नस्ल की गाय देख सकते हैं जिसने प्रथम स्थान यहाँ पे हासिल किया है। जो इसकी अडर की क्वालिटी है वो भी मैं आपको यहाँ से दिखाना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार, काबिल तारीफ। तो सर इस गाय के बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं। इस गाय की उम्र 6 साल के करीब अब हो चुकी है। जी इसने सर। पिछले ब्यांत में 4000 लीटर में दिया है और प्रतिदिन 22 लीटर दूध था। इस बार ये अभी 3 दिन की इसका बछिया है, शायद ये 25 लीटर भी दूध दे सकती है। इसका हम रिकॉर्डिंग कराएंगे। और इसका जितना भी इसका पिछले साल का बछड़ा है जो हमने बुल के रूप में तैयार किया है, इस गाय के गुण इतने हैं कि हमें सिर्फ 2 महीने इसका ड्राई पीरियड भी छोड़ना, उस टाइम भी 8 लीटर दूध था। यानी कि इसमें इनका जो पीरियड होता है उसकी भी आपको कोई किस तरह कोई समस्या नहीं है? जैसे कहते हैं अभी ये तो 4 से 5 महीने दूध देती हैं गाय, देसी गाय होती है इसको जो। तो पिछले साल ये जनवरी में इसने बच्चा दिया था, इस साल फिर जनवरी में दे दिया है। और ये 2 महीने हमने सिस्टम को ड्राई करना शुरू किया था, तब भी इसके 8-9 लीटर दूध दे रही। पिछली बार ये पटियाला नेशनल चैंपियनशिप में 2nd पोजीशन इसने अर्जित किया था और वहाँ भी इसको 51,000 इनाम मिला था। तो सर जैसे शाहीवाल की हम बात करते हैं तो सर शाहीवाल की क्या पहचान होती है, इसके बारे में आप हमें थोड़ा बता सकते हैं? क्योंकि ये बहुत ही शानदार गाय मैं देख पा रहा हूँ शाहीवाल नस्ल की। साहिवाल के गल कंबल काफी लंबा नीचे से मुंह से शुरू होकर नीचे तक जाता है। और ये कुंभ जो होता है इसको हमारे यहाँ इसको बोलते हैं कंधी बोलते हैं। हाँ जी। और इसके जो कान लंबे और इसका जो फेस है, हाँ। इसकी आंखें वर्टिकल होती है, माथा चौड़ा होता है, ऊपर से ढलान की तरफ होता है और पीछे से ये भारी होती है। पीछे से इसका जो पीछा बोलते हैं काफी चौड़ा होता है और थन दूर दूर होते हैं। ज्यादा इसका साइज भी चौड़ा लंबा नहीं होता, लेकिन फिर भी ये पीछे से भारी होने के कारण दूध अधिक दे पाती है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सर अडर की क्वालिटी इनकी ऐसी होती है लगभग? बिल्कुल, इनके थन अगले और पिछले बराबर होते हैं और ये अपने चारों थनों में दूध बराबर और साहिवाल गाय का निकालता है। बराबर रहता है यानी कि कम ज़्यादा नहीं होता, किसी थन में ज़्यादा किसी थन में कम। जैसे आगे वाले हम भैंसों में देखते हैं अगले वाले थन में कम दूध होता है और पिछले वालों में ज़्यादा होता है। साहिवाल के तो चारों थनों में दूध बराबर ही मिलेगा और इसकी पूंछ भी लंबी होती है। इसके सौंदर्य के गुण काफ़ी हैं। मैं ये कलर भी देख पा रहा हूँ, क्या ये गाय भी साहिवाल में ही आती है? बिल्कुल, ये लाइट ब्राउन इस कलर को जो है साहिवाल में पहले यही ज़्यादा कलर था, अब ये डार्क ब्राउन का तो अब रिवाज थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ गया है। क्योंकि ये बुल जो थे NDRI में पुराने बुल लाइट ब्राउन कलर के थे, जो हमारे पास काफ़ी इस कलर की गायें हैं। लेकिन जो डार्क ब्राउन है उनकी बजाय इनका दूध बहुत अधिक मात्रा में 2-3 लीटर ज़्यादा निकालती थी ये नस्ल। लेकिन ये दोनों साहिवाल ही हैं। बड़ा सवाल आया हमारे किसानों के लिए नस्ल सुधार का। तो आप इनकी नस्ल सुधार कैसे कर रहे हैं, इसके बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं। आप हमें हम इन गायों को सीमन भी देते हैं अच्छे सांडों का, जैसे साबरमती आश्रम गौशाला है। हाँ जी। और NDRI के साथ सांड जुड़े हुए हैं हमारे, काफ़ी प्रूवन बुल हैं। और कुछ हम अपने सांड भी से भी नेचुरल मेटिंग भी, नेचुरल सर्विस भी लेते हैं। ये तीनों जो बछिया है अपने सांड की है हमारी, ये आप देख रहे हो, जो अपने खुद के हमने तैयार किए हैं अच्छी गायों के बुल। तो मैं सर का आपको बुल भी दिखाऊंगा, लेकिन उसका रिजल्ट मैं आपको पहले दिखाना चाहूंगा। ये सर बछियां हैं अभी ये तीनों, इनकी एज के बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं। इसकी 2.5 साल उम्र है, अभी ये 7 महीने की प्रेग्नेंट है। और वो 3 साल की है, वो भी प्रेग्नेंट है, वो भी बच्चा देने वाली है। तीनों फर्स्ट की हैं ये और पहली बार बच्चा देंगे। और बहुत अच्छे इनके रिकॉर्ड, इनकी माँ के भी अच्छे थे और बाप भी इनका हमारा जो सांड है बहुत अच्छी बछिया है। उनका रंग आता है, रंग रूप जो है साहिवाल प्योर है और इनके गुण 100% साहिवाल के हैं। भाइयों अब मैं आपको सर के जो शाहीवाल नस्ल के 2 शानदार बुल हैं वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा, क्योंकि बुलों का महत्व डेयरी फार्मिंग में बहुत ज़्यादा है। इस पे किसान अब फोकस करना बंद कर दिया है। तो सर आप अपना हमें पहले तो अपना बुल दिखाएं शाहीवाल नस्ल का। जी, ये हमारा नंदी जो बड़ा बुल है, इसकी उम्र 6 साल है। इसकी अब बच्चियाँ अब ब्याने को तैयार हैं और इसका कलर जो है बिल्कुल प्योर साहिवाल में, जो आगे से थोड़ा कालापन आता है
इसकी जो पिछला बैक है, पिछला सारा कुछ करैक्टर इसके 100% साहिवाल है। इसकी माँ का भी 22 लीटर दूध है, काफ़ी अच्छी इसकी माँ है। और इसके साथ इसका बाप भी सुंदर सांड जो हमारे बैनी साहब वालों का है, उसके खानदान से है। अब इस सांड से हमारे यहाँ कम से कम 50 बछिया पैदा हमने कर चुके हैं। अब उन बच्चियों को हम दूसरा, हमारे पास एक नया बुल है, उससे क्रॉस कराएंगे यानी ताकि कि एक बारी आप इससे क्रॉस कराते हो फिर दूसरे वाले से क्रॉस कराओगे, बिल्कुल हाँ। इसके बाद ताकि इनब्रीडिंग ना हो। इनब्रीडिंग के बचने से हम इस सांड को अब बंद कर देंगे ताकि उनके साथ इनब्रीडिंग ना हो दूसरी। तो सर बुल की क्या महत्वता है डेयरी फार्मिंग में, इसके बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं ताकि किसानों को भी बुल रखने में उनको भी पता चले भी क्या कितना जरूरी होता है बुल। देसी गाय का अगर हम पालन करें तो सांड जरूरी है, क्योंकि ये नेचुरल तरीके से अगर हीट में गाय को लाना तो सांड बीच में उनके फिरेगा। हालांकि AIB जो कृत्रिम गर्भाधान बोलते हैं वो भी जरूरी है, क्योंकि हमारे इतने सांड अवेलेबल नहीं है। फिर भी अगर हम अच्छा साहिवाल रखें, उनमें जल्दी गाय प्रेग्नेंट करते हैं, उनके साथ नेचुरल उनका हार्मोन चेंज हो जाते हैं, गाय हीट में आ जाती हैं। और कई गायें तो हमेशा AI से वो कंसीव ही नहीं हो पाती, वो नेचुरल मेटिंग से ही जल्दी कंसीव होती हैं। यानी कि इसलिए हम कुछ दोनों को गायों मिल सकते हैं। के कंसीव करने के लिए हमें एक बुल रखना भी बहुत जरूरी है। बुल भी अच्छी नस्ल का होना चाहिए, अच्छे माता पिता के रिकॉर्ड का होना चाहिए। बिल्कुल, उसके गुण, उसका स्वभाव, बुल का जो है शांत, जो मारना सांड होते हैं, कई बार गाय भी लात चढ़ाने वाली मारने वाली गायें होती हैं, तो उनकी बजाय जो साहिवाल के गुण है, शांत रहना, ये बुल में उसकी माँ से आते हैं। और बछिया जो है बाप पर ही उसका ज़्यादा रिकॉर्ड बनेगा। अगर बाप अच्छा है तो एक हल्की गां से भी हम अच्छी बछिया साहिवाल ले सकते हैं। तो सर मैं इस बुल को नज़दीक से कवर करना चाहूँगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इसका हम्प है और अब मैं आपको इसके टेस्टिकल वगैरह भी यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। तो आप यहाँ पे इसके टेस्टिकल वगैरह भी देख सकते हैं। बुल थोड़ा सा पैनिक हो रहा है हमारी वजह से। जो दूसरा बुल है सर, इसके बारे में आप हमें बताएं, इसे भी दिखाएं। इसका उम्र अभी 3 साल के करीब होने को है और ये अभी सर्विस देना शुरू किया है इसने 6 महीने से। इसकी माँ का भी 21 लीटर दूध है और ये खुद अच्छी प्रोजनी है। इसके जो दादा दादी इसकी पूरी पीढ़ी है और इस रिकॉर्ड को हम बनाना चाहते हैं ताकि आगे हमारे दूध के भी इसकी बच्चियों में ज़्यादा गुण आएंगे। और इसका जो स्वभाव है ये भी बिल्कुल शांत है। सर इसके पिता कौन थे, इसके बारे में आप बता सकते हैं? इसके जो पिता हैं वो NDRI से हैं। काफ़ी NDRI के 1681 जो हमारे बुल होते थे पुराने, मर चुके हैं सांड, उनका ये बछड़ा है। और इसकी माँ भी बहुत 22-23 लीटर हमारे पास दे चुकी है। 22-23 इसकी माँ भी आपके पास ही थी, तभी आपने काफ तैयार किया। तो सर मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ इन्होंने आपने इनकी टैगिंग वगैरह कर रखी है, तो इसका क्या मतलब होता है सर? इससे हमें इंश्योरेंस भी कवर होता है और साथ में अपने रिकॉर्ड के लिए गाय गौशाला का रिकॉर्ड जो हमारा डेयरी का है वो रखना पड़ता है। बच्चे से लेकर हम टैगिंग कर देते हैं। सर इंश्योरेंस के बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं, इंश्योरेंस कैसे काम करता है सर, ये कैसे करा रखा है आपने, इसके बारे में थोड़ा बहुत आप हमें बता सकते हैं? हमारे हरियाणा सरकार की जो स्कीम है, हम तो उसके तहत अपना इंश्योरेंस जो हमें 50% सब्सिडी मिलती है, उसके अनुरूप हमें एक गाय का 50,000 का अगर बीमा कराएं तो 1100 रुपये खर्चा आता है। 1100 रुपये 1 साल का खर्चा? 1 साल का खर्चा। ठीक है सर। तो उसमें अगर कोई मिस हैपनिंग हो जाती है तो हमें 50,000 रुपये तक रिकवर मिल जाता है? बिल्कुल, जब कोई इसमें हमें दिक्कत नहीं आती। जब भी कोई ऐसा अगर अचानक, इनमें बहुत कम है वैसे, साहिवाल में हमें मृत्यु दर काफ़ी कम है, जरूरत भी नहीं पड़ती। फिर भी अगर कोई हो तो हमें सरकार और ये कंपनियां मदद करती हैं। ठीक है सर। सरकार इस पे मैंने सुना था सब्सिडी भी दे रही थी, 1100 वाला बीमा कह रहे हैं, जो वो 100 रुपये में भी अर्के दे रहे थे कुछ पशुओं का। वो अगर एक परिवार 5 गायें अपनी करवाना चाहे तो 5 से ज़्यादा नहीं करेंगे। उसमें एक ही परिवार की स्कीम है, वो 5 गायें का 100 रुपये प्रति गाय का खर्चा है। तो सर का मैं आपको ये बुल भी दिखाना चाहूँगा, बहुत ही शांत स्वभाव का बुल है। तो आप देख सकते हैं इसको फेस में बिल्कुल पास से कवर करना चाहूँगा। और जो इसका हम्प है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो गलकम्बर है, जो इसके टेस्टिकल वगैरह है वो भी मैं आपको पास से कवर करना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार। अभी युवा सांड है, अभी युवा सांड है। अभी इसकी सर एज कितनी हुई है अभी सर इसकी? अभी पूरे 3 साल, अभी इसको मार्च में होंगे। 3 साल का भी नहीं अभी हुआ ये, पर स्वभाव में काफ़ी शांत है। तो सर मैं जानना चाहूँगा कि आपके पास इतनी सारी गायें हैं तो आपका इनका मैनेजमेंट कैसे करते हैं? हम अपनी जितनी भी 20 एकड़ ज़मीन है उसमें सारे में एक तो हरा चारा सारा साल रखते हैं। दूसरा, इनके साथ जो भी जुड़ी हुई खाद्य सामग्री है, खाने का दाना पानी, उसका हम खुद ही अपने आप अपना फीड तैयार करते हैं। और हमारे यहाँ जो लेबर है हाथों से काम करने वाले,
वो एक ही गांव के बरसों से लगे हुए हैं, जिनके साथ हम खुद भी उनका व्यवस्था रखते हैं। लेबर की समस्या हमारे यहाँ बिल्कुल नहीं है। दूसरा, जो 12 महीने हमारे यहाँ खुली गायें, जितना भी अपना व्यवस्था है इनके शेड की, अपने आप ये बैठती हैं, अपने आप चारा खाती हैं। दूसरा, इनकी सफाई रखने में हमें काफ़ी कम लेबर लगानी पड़ती है। यानी कि ये सफाई में ही बैठती है। बिल्कुल, ये इतनी सुंदर साफ गाय रहती है, अपने आप को बचा के। गोबर में ये बिल्कुल नहीं बैठेगी, इसको नहलाना भी नहीं पड़ता 12 महीने। अगर आप इसको केवल सूखे में ब्रश लगाएं तो इसका सब कुछ सफाई हो जाती है, इसको पानी की जरूरत नहीं है नहलाने की। तो सर एक बड़ी समस्या है, मैं समस्याओं के बारे में बात करना चाहूँगा। जो देसी गाय पालन करना चाहते हैं लेकिन उनके मन में कुछ डाउट आते हैं। एक तो सर मेल काफ की काफ़ी बड़ी समस्या है, तो इसके बारे में आप हमें क्या कहना चाहोगे? क्या ये समस्या है या नस्ल सुधार के साथ ये इतनी बड़ी समस्या नहीं रह गई है? बिल्कुल, जो हमारे बछड़े हैं ट्रैक्टर के आने के बाद उनकी उपयोगिता बहुत कम हो चुकी है। लेकिन अगर अच्छी 20 लीटर की 18 लीटर की गायें हैं तो हम इस टाइम तो उनके सांडों की बड़ी भारी डिमांड है। दूसरा, जो अब सेक्स सीमन आया है, अगर छोटी गायें को अगर हम लगाएं तो सेक्स सीमन किसान लगा के बछिया पैदा कर सकते हैं। उसमें हमारी सरकार भी अब हमें मदद करेगी। हरियाणा सरकार ने काफ़ी सीमन बाहर से आयात किया है, सेक्स सीमन जो साहिवाल का है। वो समस्याएं भी अब बछड़ों की काफ़ी कम हो जाएगी। तो सर जो कहते हैं हमें A2 प्रोटीन है इसके दूध में, इसके बारे में सर आप हमें क्या बताना चाहेंगे? ये तो हमारे शास्त्रों में इसका उल्लेख था कि इसके अंदर सूर्य केतु नाड़ी है, जो सूर्य की किरणों से अवशोषण करके अपने स्वर्ण अंश दूध के अंदर रखती थी। अब ये साइंस ने प्रूव कर दिया है कि A2 प्रोटीन हमें कैंसर, कोलेस्ट्रॉल, BP, शुगर सब बीमारियों से बचाता है। ये तो पहले ही हमारे आयुर्वेद में शास्त्रों में गाय की पूजा की जाती थी। इसके गौमूत्र, इसका पंचगव्य में जो शामिल होता था, गोबर खाद के रूप में था खेतों में। लेकिन अब इसकी बहुत ज़्यादा हमें इसके बढ़ावा देना चाहिए। जैविक खेती, ऑर्गेनिक फार्मिंग में भी इसका बहुत रोल है, क्योंकि हमारे किसान यूरिया, DAP, पेस्टिसाइड डाल के बहुत कर्जे में चले गए हैं। अगर वो इस गाय को पालेंगे तो उनके खेतों में कोई बीमारी नहीं आएगी। तो किसान भाइयों आप यहाँ पे देख सकते हैं शाहीवाल डेयरी फार्म, जो कि काफ़ी बड़ा एक फार्म है। तो हम सर के साथ घूम के इनका फार्म देखेंगे। तो चलो सर मैंने जैसे आपका यहाँ पे देख पा रहा हूँ, यहाँ ने आपने पेड़ वगैरह लगा रखे हैं, तो इसका क्या रीज़न रहता है जी? सबसे सस्ता जो पशुओं का अगर हम डेयरी करना चाहें तो शेड का रूप हमें भगवान ने पेड़ के रूप में दिया है। ये 24 घंटे हमें ऑक्सीजन देता है। बड़ पिपड़ जो जिसके भी के साथ हमारे पुराने 15 साल पुराना ये बड़ है, इसके साथ हमें कोई ज़्यादा एक बार अगर इसको तैयार कर लें तो फिर इसकी नीचे कितनी भी गायें धूप छाँव में सर्दी में भी ये काम करता है। यानी कि बहुत ज़रूरी है। बर्ड का पेड़ तो वैसे भी काफ़ी कम मिलते हैं हमें। तो सर मैं आपका देख पा रहा हूँ यहाँ पे काफ़ी शानदार है, खुला रख रखाव है आपका पशुओं का। तो सर मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि आपने अपने घर के अंदर ही बगीचा बनाया हुआ है, जिसे हम कह सकते हैं कि अपने घर की सारी सब्जियाँ यहीं पर उगाते हैं। तो सर इसके बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं। जो हमारी गाय का देसी खाद तैयार होता है साहिवाल का, हाँ वो जी। इतना उपयोगी है कि हमें इनमें कुछ भी कीड़े मार पेस्टिसाइड की जरूरत नहीं पड़ती। अपनी सब्जियां तो खासकर हर एक किसान को ये काम करना चाहिए, ताकि वो सस्ती भी पड़ती हैं और अपने आप बिना खाद दवाई के जो ऑर्गेनिक हमें बहुमूल्य सुनना है, ये भी हमें खाने की। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही शानदार सर ने सिस्टम किया हुआ है। पीछे पेड़ वगैरह हैं और इधर शेड वगैरह डाल रखा है। बारिश की वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही शानदार व्यू आ रहा है। सर मैं कुछ गाय यहाँ पे थोड़ी बहुत मिक्स ब्रीड भी यहाँ पे देख पा रहा हूँ, तो सर इसका क्या कारण रहा? क्योंकि हमारे यहाँ साहिवाल को मिलना बहुत मुश्किल हो चुकी है, लोगों को ये गायें ख़त्म हो चुकी है। तो हम अपने जो देसी गौवंश हैं, जो मिक्स हैं, जिसमें राठी, हरियाणा, थार पारकर, कई गायों के नस्लों के आपस में गुण आ गए हैं, तो हम उनको भी साहिवाल 2-3 बार साहिवाल सीमन दे के दोबारा से साहिवाल हम तैयार कर सकते हैं। ये कोई ऐसा नहीं है कि हमें साहिवाल कहीं से लानी पड़ेगी। ये अपनी इन देसी गायों से जो जिनमें अपने गुण नहीं है, लेकिन वो बच्चियाँ तो तीसरी बार में साहिवाल प्योर ही हो जाता है उनको, अगर हम अच्छे सीमन दिए जाएँ। तो हमारी ये कोशिश है कि अपनी जो सफ़ेद हरियाणा है इसको थार पारकर से क्रॉस करा रहे हैं, और जो मिक्स गायें हैं जो अपनी जिसमें हरियाणा, राठी सब मिक्स है, उनको प्योर साहिवाल देते हैं। और तीसरी बार में हमारे यहाँ पास कई गायें हैं जो अब बिल्कुल प्योर हो चुकी हैं, लेकिन ये सब किसानों को करना पड़ेगा। ऐसी नस्ल है, ये ड्राई पीरियड इसका कम है और शांत है। ये बिना बच्चे के भी दूध देती है और किसानों को दूध निकालने में ये ज़्यादा चंचल नहीं है। शांत होने के कारण
दिक्कत नहीं आती। वरना दूसरी गायें के बैल ज़्यादा अच्छे होते थे, वो तेज़ गायें लात चलाती थी, तो किसान भाई डरते थे कि कोई बिना बच्चे दूध नहीं देगी तो कैसे निकालेंगे। तो अब ये साहिवाल के ये गुण होने के कारण ये इन सब देसी गायों को हम समर्थन कर रहे हैं कि साहिवाल गाय की तरफ किसानों का ध्यान है। सरकार का भी साहिवाल की तरफ बहुत अच्छा सेक्सी आ चुका है। जल्दी इसमें सब गौवंश में हम परिवर्तन कर सकते हैं। गौशालाओं को भी ये देखना चाहिए कि वो साहिवाल को सांड अच्छे रखें, और अपनी जितनी भी मिक्स ब्रीड हमारी लोकल हो चुकी हैं, सिर्फ ध्यान ये रखें कि हम HF या जर्सी गाय को समर्थन ना करें। देसी गायों का तो साहिवाल के साथ बहुत अच्छे रिजल्ट है। ठीक है, तो सर आपने बहुत अच्छी जानकारी दी, इसके लिए सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो सर अपना कोई कॉन्टैक्ट नंबर आप अवेलेबल कराना चाहेंगे जिससे कि कोई किसान आपसे जुड़ सके और आपसे शाहीवाल वगैरह खरीद सके? हमारा साहिवाल डेयरी फार्म त्रावड़ी जो करनाल से 16 किलोमीटर दूर है, और मेरा कॉन्टैक्ट नंबर 9416368234 94 163 68 234। कभी भी कोई किसान भाई कोई भी जानकारी किसी बारे में हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो सर इसके लिए आपने जानकारी दी, बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है किसान भाइयों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में।